गाइस किसी भी बाइक की उसकी टॉप स्पीड एंड उसका साउंड, किसी भी बाइक की ये दो खासियत बाइक को सुपर बाइक कहने पे मजबूर कर देती हैं। इसलिए गाइस आज हम दो भयानक बाइक्स का साउंड कंपैरिजन करने वाले हैं। आज हम सुनने वाले हैं जेड टेन आर एंड S1000RR का साउंड। गाइस आप भी मेरे साथ इन दोनों बाइक का साउंड सुनना और किस बाइक का साउंड सबसे बढ़िया रहा वो कमेंट सेक्शन में बता देना। पहले सुनते हैं जेड टेन का साउंड। अब बारी है S1000RR का।